नमस्कार, ओम शांति। पीस न्यूज में आपका स्वागत है और मैं हूँ श्रेया। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं एक अनोखी खबर से। महाराष्ट्र के लातूर जिले का एक स्कूल शिक्षा के क्षेत्र में एक ऐसी अनोखी क्रांति ला रहा है। लातूर के ग्लोबल नॉलेज पब्लिक स्कूल ने दरअसल शिक्षा के ऐसे मॉडल को अपनाया है जिसके केवल विचार से ही आपको वंडर लगेगा। ओम शांति। द ईयर ऑफ पॉजिटिव चेंज के अंतर्गत आज हम महाराष्ट्र लातूर शहर के ग्लोबल नॉलेज पब्लिक स्कूल के प्रांगण में खड़े हैं। ग्लोबल नॉलेज पब्लिक स्कूल एक ऐसा स्कूल है जहां छात्र ही छात्रों को पढ़ाते हैं, होमवर्क चेक करते हैं, पेपर सेट करते हैं, पेपर चेक करते, लेकिन शिक्षक की मौजूदगी में। शिक्षक सिर्फ छात्रों को मार्गदर्शन करने का काम करते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ स्कूल शुरू होने से पहले 15 मिनट के लिए मेडिटेशन लिया जाता है। इस मेडिटेशन से छात्रों में शांति प्रस्थापित हो जाती है। स्कूल के चेयरमैन रमेश बिरादार ने इसमें राजयोग मेडिटेशन और मूल्य शिक्षा की शुरुआत की है, जिससे छात्रों के अंदर आधुनिक ज्ञान के साथ मूल्य शिक्षा की भी स्थापना हो, जिससे छात्र मूल्यवान बने। कैमरामैन किशोर के साथ मैं बीके कंचन, पीस ऑफ माइंड टीवी चैनल के लिए महाराष्ट्र लातूर से। जी हाँ, लातूर के GKPS स्कूल में स्टूडेंट्स ही स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, उनका टेस्ट पेपर तैयार करते हैं और उसके बाद उनका टेस्ट पेपर चेक भी स्टूडेंट्स ही करते हैं, लेकिन टीचर के मार्गदर्शन पर। As you know, what is in our technique? In our technique, the technique is like that where student are teaching to the student only. Then question come in your mind that how the student can teach by themselves. So the pattern, the method we are using. How we introduce our topic? We introduce our topic, first students start the topic, first they will talk about the topic in general information, what are the backgrounds of the topics are there. Afterwards, one student reads, second student explain what is the given information is given in that paragraph, third student asks the question on that. In this way, total topic is completed. Afterwards, on that same topic, student will prepare the project. Hello everyone. Myself Shaurya Kardate and I am the student of Global Knowledge Public School Latur, and today I am standing here to tell you about the GKPS self-learning pattern. So what is the self-learning pattern which is followed in our school? This pattern can't be seen in the other schools. What is this pattern? Let us see about our GKPS self-learning pattern. So firstly, whenever the chapter is started, what our teachers do when the chapter is started, firstly whatever the first paragraph is there, it is read by the first student, and then it is explained by the other student, and the third student will ask the question on that paragraph, and when the question is asked, the fourth student will give the answer of that question, and afterwards when all this is completed, then that paragraph is taught by the teacher, and in this way our whole chapter is completed. When the chapter is completed, the next technique is that project. So what is project? In our school, notebooks are not there. Whatever the homework is given to us, that are only the projects. On every chapter, when the chapter is completed by the teacher, we do the project. The project papers are given from the school, and each point of the chapter we cover in that project. So hence our one-time revision is completed. When the projects are completed, our next GKPS technique is that we do the seminars. In the seminars, in every class, the 5 groups are made, and each group each group have the 6 to 7 members, and each of the group give the seminar on the topic. And when that seminar is completed, means every student asks the questions to that group, doubts are cleared by in this way.
Then our next technique is the class test. The question paper is prepared by the students only, and that paper is exchanged within the students. And when this paper is completed, means when the class test is completed, then the other students check the paper. Means here no role of teacher is there. Everything is done by the students only. In this way, our class test means question paper is also completed. The next technique of our school is that NIT. Means which chapter is completed, the visualization is in each and every class, the projector is in each and every class, and the whatever the chapter is completed, it is shown on the NIT to all the students. In this way, our each and every chapter is completed, and this is our GKPS technique. Thank you. Myself Priya Bhatti, and my class is 7th. Students are just giving seminar on that. We are applying GKPS technique. In that technique, first of all, we are just give them hard words. Then students they are writing hard words on in book. Afterwards, we are teaching. One is reading. One student is explaining on that. One is answer questioning on that page particular. And one is giving answer. So in this way, we are applying the GKPS technique. GKPS स्कूल में स्टूडेंट्स बड़े ही अनुशासन में रहते हैं। स्टूडेंट के अनुशासन की जब हमने वजह जानने का प्रयास किया तो स्कूल एडमिन हेड ने क्या बताया वो बहुत ही लाजवाब था। हमारे स्कूल के बारे में आपको थोड़ी सी मैं जानकारी देना चाहता हूँ कि हमारे स्कूल में मैं 6 महीने से पहले हमने मेडिटेशन स्टार्ट किया है। पूरा डिसिप्लिन पार्ट मेरे तरफ है। सो मेडिटेशन स्टार्ट करने से पहले हमारे स्कूल में बच्चे बहुत सारे नॉटीनेस करते थे। रेगुलर जैसे अदर स्कूल में होता रहता है कि डिसिप्लिन पार्ट रहता था, बच्चे रेगुलर स्कूल में आना, पढ़ाई करना, जाना। पेरेंट्स मीटिंग में पेरेंट्स बोलते थे कि सर मेरा बच्चा स्टडी नहीं कर रहा है, अटेंशन नहीं दे रहा है। और इसके बाद हमने इसके ऊपर सोल्यूशन बोल के डिसिप्लिन के लिए क्या करना चाहिए तो मेडिटेशन स्टार्ट किया है। अभी लास्ट 3 दिन पहले हमने ब्रह्म कुमारी ओम शांति का मेडिटेशन का 3 दिन का कोर्स किया। उसमें तो फैंटास्टिक उसके रिजल्ट है। जैसे कि कुछ डे स्कॉलर के स्टूडेंट, कुछ हॉस्टल के स्टूडेंट है, उन्होंने 3 दिन के कोर्स में बच्चों के माइंड को पूरा चेंज किया है। इतने मोटिवेशन स्पीच दिया है उनको, मेडिटेशन स्टार्ट कैसे करना है और एंड कैसे करना है और क्यों करना है, इसके पूरे बेनिफिट्स, ये सब चीजें बच्चों को बहुत अच्छे से सिखाई गई है। जैसे कि खुद में ही आप खुद एक आत्मा हो और आप खुद को बदलोगे तो बाकी चेंज होगा। तो इसी तरफ से बच्चे खुद कर रहे हैं बहुत सारी चीजें। इसके वजह से बहुत सारी चेंजेस बच्चों में, स्कूल में, डिसिप्लिन में और स्टडी में मुझे दिखाई दे रहे हैं। स्टूडेंट ही स्टूडेंट को पढ़ाएंगे, इस संकल्पना की उपज कहां से हुई? जब हमने इस बारे में जानना चाहा तो हमें पता चला कि इसकी उपज स्कूल के चेयरपर्सन रमेश बिरादर जी से हुई। तो पीस न्यूज की टीम ने चेयरपर्सन से बात की और उनसे पूछा कि उन्हें इस रचनात्मक कार्य की प्रेरणा कहां से मिली। मेरे पिताजी अक्सर मेरे को कहते थे कि बच्चों में बहुत अच्छे संस्कार होना चाहिए, और मैं जिस विद्यालय में पढ़ा था उसके जो संस्थापक थे श्यामलाल जी, वो तो स्वातंत्र्य सेनानी थे, और उन्होंने हमारे लिए जो स्कूल निकाली थी वहां भी हमको बहुत सारे संस्कार अच्छे हुए थे। तो मेरे स्कूल में बच्चों पे ज्यादा से ज्यादा कैसे संस्कार हो जाएंगे उसका एक भाग बोल के मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि जैसे कि मेडिटेशन है, तो मेरे लाइफ में मैं पिछले 10 साल से मैं मेडिटेशन करता हूँ। ब्रह्म कुमारी का भी मेडिटेशन मैंने पूरी तरह से जानकारी लिया हूँ और उसी रास्ते पे मैं चलता हूँ, और कहीं ना कहीं इसका अपने दैनंदिन व्यवहार पे अच्छा असर होता है। हम बुरे रास्ते के चलने के बजाय हम अच्छे रास्ते पे चलने जाते, ये मेरा स्व अनुभव है जब से मैंने मेडिटेशन किया। द ईयर ऑफ पॉजिटिव चेंज के अंतर्गत ब्रह्मा कुमारी शिवाजी नगर बीके पाठशाला द्वारा स्कूल में छात्रों के लिए राजयोग मेडिटेशन कोर्स का आयोजन किया गया, जिसमें छात्रों की आंतरिक शक्तियों का विकास इस विषय पर 3 दिवसीय सेशन लिया गया, जिसमें स्व की पहचान कराई गई। साथ में छात्रों को मूल्यों की धारणा से मूल्यवान जीवन जीने के तरीके भी सिखाए गए और परम शक्ति परम पिता परमात्मा से मन बुद्धि का संबंध जोड़कर परमात्म शक्ति से भरपूर करने की विधि सिखाई गई। ब्रह्मा कुमारी पाठशाला शिवाजी नगर लातूर ने स्कूलों में द ईयर ऑफ पॉजिटिव चेंज के अंतर्गत छात्रों को और शिक्षक कर्मचारियों को मूल्य शिक्षा देने का
निर्धार किया है। राजयोग मेडिटेशन और मूल्य शिक्षा से छात्र स्वयं को पहचानेंगे और स्वयं की शक्तियों को जान जाएंगे, जिससे अपने अंदर की प्रतिभाओं को उजागर करने में सक्षम होंगे। चले इस राजयोग मेडिटेशन के प्रशिक्षण में स्कूल के स्टूडेंट्स और टीचर स्टाफ ने रुचि लेते हुए राजयोग द्वारा आंतरिक गुणों और शक्तियों का अनुभव किया और उन्होंने बताया कि साधारण मेडिटेशन और राजयोग मेडिटेशन में क्या अंतर है, साथ ही राजयोग उन्हें शिक्षा में कैसे मदद कर रहा है, उसके अनुभव भी हमारे साथ साझा किए। इस राजयोग मेडिटेशन से मुझे पता चला है कि हर एक आत्मा है, कोई भी हिंदू नहीं है, कोई भी मुसलमान नहीं है, हर एक जैसा ही है, हर एक समान है, हर एक आत्मा है। यह एक बड़ी सीख मुझे राजयोग मेडिटेशन से मिली है। हम स्टडी पे अच्छा कॉन्सेंट्रेशन कर पा रहे, रात में जब सोते वक्त भी हम जब मेडिटेशन करते तो हमें उसमें बहुत रिलैक्स फील होता है। उठने के बाद जब हम मेडिटेशन करते तो हम रिलैक्स फील होता है, यानी स्कूल में जो पूरा कॉन्सेंट्रेशन है वो हमारा पूरा होता है। जो सर भी हमें सिखाते हैं, जो पूरा हमारे डायरेक्ट माइंड से कनेक्ट होता है, वो हमें सब समझ में आता है। We are following the instructions given by our different sense organs like eyes, nose, skin, and which are just controlled by our brain. And we are thinking, oh, the brain is the superpower. But no, my dear friends, actually the whole body, according to Raj Yoga, the whole body is run by one energy center. Do you know where that energy center is? That energy center is here, okay? That is the fuse power which gives you energy, which will give you power, which will give you happiness, which will give you holiness. तो ये कहने की बात ये है, जब ये राजयोग की अनुभूति मैंने ली तो पूरे मेरे मस्तिष्क के सराउंड ये जो लहरें हैं, ये जो एनर्जी का सर्कल है जिससे मुझे अनुभूति हुई, जो अलग अंग है सोल के, जिसमें पावर हो, जिसमें शक्ति हो, जिसमें आनंद हो, जिसमें पवित्रता हो, तो ये सब चीजें, इनकी मैंने अनुभूति ली ये राजयोग द्वारा। तो ये खुशी का भंडार है। इफ यू वॉन्ट टू गो ऑन द वे ऑफ सक्सेस, so Rajyog, this meditation is the best way. JKPS की इस शिक्षा प्रणाली को लेकर हमने ब्लॉक शिक्षा अधिकारी से भी बात की और जानना चाहा कि उनका इसको लेकर क्या नजरिया है। चलिए सुनिए उन्होंने क्या कहा। यह स्कूल लातूर शहर में एक अच्छी स्कूल है। इसकी वजह इस स्कूल के जो संस्था चालक है बिरादार सर, उन्होंने सब टीचर को हर समय गाइड करके सब सुविधाएं देके सुबह जल्दी उठा के शाम को स्टूडेंट के बारे में स्टडी लेके सुलाने तक केयर कर दे। आज हमने जो इंस्पेक्शन के बारे में बच्चों की पढ़ाई, टीचर लोगों का अध्यापन और भौतिक सुविधाओं के बारे में जो निरीक्षण किया है, उसके बारे में आज तालुका का ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, इस नाते से मैं यह स्कूल पे एक अच्छी स्कूल है ऐसा अभिप्राय देता हूँ। ग्लोबल नॉलेज पब्लिक स्कूल के चेयरपर्सन रमेश बिरादर जी बच्चों पर राज्यों के सकारात्मक प्रभाव को देखकर काफी उत्साहित हैं। उन्होंने बच्चों के स्कूल स्टाफ को भी राजयोग का प्रशिक्षण देने का आग्रह किया है। ब्रह्मा कुमारी पाठशाला शिवाजी नगर लातूर ने स्कूलों में द ईयर ऑफ पॉजिटिव चेंज के अंतर्गत छात्रों को और शिक्षा कर्मचारियों को मूल्य शिक्षा देने का संकल्प किया है। जब हम
चेयरमैन रमेश भाई जी को माउंट आबू आने का निमंत्रण दे रहे थे, तब उन्होंने कहा, दीदी मैं तो माउंट आबू आकर इस ज्ञान को और अच्छी तरह से समझ लेने वाला हूँ ही, लेकिन सबसे पहले मेरे सभी शिक्षकों का राजयोग कोर्स कीजिए। मैं उनके निमंत्रण का मान करते हुए कुछ दिनों में शिक्षकों का शिक्षा में राजयोग का उपयोग विषय पर एक सत्र शुरू करने वाली हूँ। राजयोग मेडिटेशन और मूल्य शिक्षा से छात्र और शिक्षक स्वयं को पहचानेंगे और स्वयं की शक्तियों को जान जाएंगे, जिससे अपने अंदर की प्रतिभाओं को उजागर करने में वह सक्षम होंगे। राजयोग मेडिटेशन से स्वयं की क्रिएटिविटी बढ़ेगी और मूल्य शिक्षा से सकारात्मक बदल आएंगे। हम आत्मा निर्भर बच्चों से आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे, एक नई सोच से नया भारत बनाएंगे। ओम शांति। एकेडमिक शिक्षा के साथ आध्यात्मिक शिक्षा का यह समावेश ग्लोबल नॉलेज पब्लिक स्कूल के बच्चों को उन चुनौतियों के लिए इस तरह तैयार कर रहा है कि भविष्य में आने वाली किसी भी चुनौती में कभी असफल ना हो, और राजयोग मेडिटेशन का अभ्यास उन्हें ऐसा करने में 100% मददगार साबित होगा। कैमरामैन किशोर के साथ मैं बीके कंचन, पीस ऑफ माइंड टीवी चैनल के लिए महाराष्ट्र लातूर से। कुल मिलाकर रमेश बिरादर जी का बच्चों को अकेडमिक शिक्षा के साथ राजयोग मेडिटेशन के प्रशिक्षण देने का क्रांतिकारी कदम आने वाले दिनों में समाज में उन काबिल और संस्कारी लोगों को लाएगा जो समाज को अपने बल से एक नई दिशा और ऊंचाइयां प्रदान करेंगे। बच्चों को हम अगर स्कूल में सिखाते हैं, पढ़ाते हैं, तो ये भी रिजल्ट हमको दिखता है कि एक बच्चा बहुत अच्छे गुण लेता है तो वही क्लास का दूसरा बच्चा बहुत कम गुण लेता है। तो बच्चों को हम पढ़ा के उनको बहुत अच्छे मार्क्स लेके वो बहुत अच्छा इंसान बनेगा, इस पे मेरे को भरोसा नहीं है। बच्चों को पढ़ाने आता है, हम उनको अगर मौका देते हैं तो बच्चे अच्छी तरह से पढ़ा सकते हैं, क्योंकि कुदरत ने एक आधे पंछी के बच्चे को जब स्काई में फ्लाई करना होता है तो उसको कोई स्कूल में नहीं जाना होता, तो हर नेचर में का जो पक्षी है या कोई भी जीव जंतु है तो उसको उसका जीवन जगने का तरीका मालूम होता है। वैसे ही यहाँ स्कूल में भी मैंने वही सिस्टम लगाए, तो उसमें बच्चों को बहुत अच्छी तरह से पढ़ाने आता है, तो बच्चों को जीने के लिए खुद को सीखना पड़ता है और बच्चा सोसाइटी से अपने माँ बाप से सीखते सीखते सीखने को लगता है। तो बच्चों को पढ़ाने के बजाय सीखना कैसा चाहिए, तो ये हम अगर उनको पढ़ाएंगे तो ये लाइफ लॉन्ग बच्चे उसको ध्यान में रखते कैसे सीखना चाहिए सीख जाएंगे। इस वास्ते हमारे स्कूल में बच्चों ही बच्चों को पढ़ाते हैं। आज फिलहाल इतना ही, अब लेती हूँ आपसे इजाजत। नमस्कार, ओम शांति।